हो? एक सिलेंडर 15-20 दिन चलता है, हो कहीं कौन नियम लाग गया दादा, 45 दिन बाद मिली। बताइए भैया, भाई विपत बाऊ मालिक, कैसे बढ़िया बाबा सिर दे दिए होते दादा, ये खसिया नहीं बर्दाश्त होता हमसे। कब यार, कब यार, कब यार, ये बाप रे दादा, भाइयों भाई आएंगे, पुल नीचे आएंगे। अरे दादा मालिक, बहुत बड़ा बीमारी होगा। अरे यार भाई, कब तक नहीं मिली बाटला यार? अरे यार 3 दिन से ही आया बैठी तो कहिया आई गड़िया। अरे यार कहाँ से तोरन का बाटला दे दी, 5 दिन से गड़िया नहीं आई। ले चचवा साहब फिर आ गए। लियो कैसा भी चचवा नहीं, हमें गैस चाहिए तो गैस चाहिए। गैस नहीं मिला था। ऊपर आ गए। यार चचा उतरो यार। नहीं हम कुछ नहीं जाएंगे, हमें बाटला चाहिए। यार चचा बम तोरे मुंह मुद मारे, सिलेंडर ना कहाँ दे दिए। उतरो यार चचा। बताओ बच्चा कहाँ मिली गैस? अरे यार चचा उनसे कहा पूछा था जब ईरान से सप्लाई ये नहीं हुआ था। ईरान? और का? अच्छा ठीक है। कहाँ का चचवा? चलो भैया आइए, लाओ ये उठा ले चलिए। ले भैया आइए, आ बढ़िया है, 2000 रुपया सिलेंडर, 2000 रुपया, आ बढ़िया।